हाय दोस्तों, यह चिड़िया मुझे मेरी बगिया में एक गमले में बैठी हुई मिली थी। उस समय इसके पंख में चोट भी लगी हुई थी और खून भी निकल रहा था पंख से। चोट लगने के कारण यह उड़ भी नहीं पा रही थी। इससे पहले मैंने एक दिन पहले इसको देखा था, तो इसकी माँ इसको उड़ाना सिखा रही थी। लेकिन अब इसको देखा मैंने तो ये उड़ भी नहीं पा रही है, वो कुछ खा भी नहीं रही है। अभी इसको डॉक्टर को दिखाना है और उसके पंख को सही करना है।